दोस्तों अभी के टाइम पर कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आप लोग किसी का भी स्टोरी यहाँ पर सीन करते हो यानी कि देखते हो तो उस स्टोरी में क्या रहता है पहले दोस्तों कि यहाँ पर साउंड आता था, यानी कि दोस्तों जो म्यूजिक वगैरह लगाया रहता था वो यहाँ पर चलता था। लेकिन दोस्तों अभी के टाइम पर क्या हो रहा है ना कि यहाँ पर उसमें ना म्यूजिक हो ही मतलब चल ही नहीं रहा है। तो कुछ इस तरीके का दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसका दोस्तों सोल्यूशन क्या है आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक का देखो लोगों, सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा। उससे पहले बता देता हूँ वीडियो को लाइक करके साथ ही साथ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो उसे भी करना। एक छोटा सा काम कर सकते हो, मेरा टेलीग्राम चैनल है जिससे चाहो तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। चलो जो प्रॉब्लम है साउंड प्रॉब्लम, यानी कि किसी का भी स्टोरी चेक करते हो साउंड नहीं आता है, उसके लिए सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा, यहाँ पर सिंपल से यहाँ पर क्या करना होगा, मतलब कि जो भी फेसबुक है आप लोग को यहाँ पर सिंपल उस पर होल्ड प्रेस करना है। उसको यहाँ पर आप लोग को F4 का ऑप्शन पर टैप कर देना है। जैसे यहाँ पर टैप करोगे नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा स्टोरेज यूज का ऑप्शन, सिंपल से आपको टैप करना है। जैसे यहाँ पर टैप करोगे फिर यहाँ पर आप लोग को टैप करना है क्लियर कैचे पर। उसके बाद यहाँ पर मैनेज स्पेस पर टैप करके आप लोग यहाँ पर इसको भी यहाँ पर डिलीट कर देना है। अभी जैसे यहाँ पर आप लोग ये सेटिंग कर लेते हो उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, सिंपल से यहाँ पर प्ले स्टोर पे आ जाना है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सर्च बॉक्स में क्या सर्च करना है, फेसबुक। देखो यहाँ पर आप लोगों को सिंपल से आप लोगों को फेसबुक सर्च करना है। चलो मैं क्या करता हूँ फेसबुक यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। फेसबुक इस तरीके से यहाँ पर आ चुका है। अभी आप लोग को क्या करना है, सिंपल से इसको भी आप लोग को क्या करना है, कंप्लीट यहाँ पर अपडेट कर लेना है। अभी देखो जैसे यहाँ पर दोस्तों आप लोग यहाँ पर अपडेट कंप्लीट कर लोगे उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर ओपन वगैरह करोगे ना किसी का भी स्टोरी तो आप लोग यहाँ पर साउंड सुनाई देगा। अभी मैं प्ले नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कॉपीराइट वगैरह का डर है, तो इसलिए मैं साउंड को प्ले नहीं कर सकता। यानी कि किसी का भी स्टोरी देखूंगा कुछ इस तरीके से तो मेरे में यहाँ पर क्या होगा कि चलने लगेगा, कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं आएगा। तो आप लोग भी कुछ इस तरीके से कर सकते हो या करके यहाँ पर जो मैंने सेटिंग को बताया सारा कुछ आप लोग को समझ में आ गया होगा। आई होप मैंने सारा कुछ यहाँ पर अच्छे तरीके से समझा दिया होगा। बाकी दोस्तों आपको वीडियो किस तरीके लगा कमेंट करके सभी लोग मेरे को बताना।